this, my dear friends, is what hydrogen, and this is what this is hydronium. Okay, so anything that gives us H positive ions or HGO positive, it is known as our acid. Okay, now who will tell me what a base is? Base kya hota hai? Base which dissociate OH minus ion. Okay, theek hai. So NaOH aqueous medium mein, it gives us Na positive plus OH negative. Now whenever hydroxide ion is given out, it is known as a base. Theek hai. And whenever what combines with what to give us salt? Acid plus base gives us salt plus water. So acid हमने अभी chemical reactions वाले chapter का ही let's take the example जो अभी अभी हमने 7 बजे किया था. NaOH plus HCl gives us what? NaCl plus H2O. Okay, and यहाँ पे NaCl is what? NaCl is our the salt. ठीक है. So this is the basic about acid, bases and salt. And acid is any substance that gives us H plus or H2O plus ions. A base is anything that gives us hydroxide ions. And a salt is anything that we get from a combination of an acid and a base. Okay. So now let's come and let's discuss. Yes, beta. Sir, वो जो HCl था वो भी aqueous होना चाहिए ना? Aqueous होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए. Now acid. What is the taste of an acid? Sour in taste. Sour in taste. Okay. What kind of test does it give with litmus? Blue litmus to red. Exactly. It converts blue litmus to red litmus. Okay. So now I'll come to indicators in a while. Okay. This is our acid converts blue to red. Okay. Let's come to base. Okay. Now, what is the taste of a base? Bitter in taste. Okay. And what is the litmus test? Red to blue. Okay. And always remember what Sahil said, that it should always be moist. If it is not moist, litmus test dega nahi. Okay. Now let's come to indicator. Okay. What is an indicator? Which tells the strength and substance is acidic or basic. Exactly. An indicator just tells us if a substance is acidic, basic, or neutral. Okay. So an indicator tells us only if a substance is acidic, basic, or neutral. Okay. Now, the first type of indicator is a natural indicator. What is a natural indicator? Obtained from nature. For example, litmus. Turmeric. Okay. Turmeric. बहुत सारे हैं natural indicators, बहुत सारे हैं. Turmeric, red cabbage. ठीक है. कलर भी याद करने होंगे बेटर. नहीं, जो एनसीईआरटी में दिया है वो वाले, एंड यस जो आपके प्रैक्टिकल फाइल में दिए हैं वो वाले. ठीक है. क्लो बॉय मैम, सर वनीला करने होंगे. मुझे ना एक रिक्वेस्ट है आपसे साहिल, हमेशा से रहा है, मैं ना जब एक फ्लो में चल रहा हूँ ना तो बीच में मत रोक दिया करो. एक बार मैं पॉज करूँ ना उस समय आप मुझसे जितने डाउट पूछने पूछ लिया करो. अब बताओ मैम ने क्या कहा है, बताओ. सर मैम ने ना सर बहुत सारे लिखवाए नेचुरल और सिंथेटिक के, तो सारे करना आपके स्कूल में सब कुछ आएगा, बोर्ड में नहीं आएगा. स्कूल लेवल में सब कुछ आएगा. ठीक है. सो दीज माई डियर फ्रेंड्स आर नेचुरल इंडिकेटर्स. ओके. लिटमस, टर्मरिक, रेड कैबेज, क्लोव ऑयल, विनेगर, वनीला.
ठीक है, और भी होते हैं वनीला एसेंस, और भी होते हैं ठीक है, लेकिन इतने भी कर लेंगे तो काफी है। एनसीईआरटी में तो सिर्फ लिटमस दिया है, टर्मरिक दिया है, रेड कैबेज इज गिवन इन योर प्रैक्टिकल फाइल, क्लोव ऑयल इज गिवन इन योर प्रैक्टिकल फाइल, विनेगर इज इन योर एनसीईआरटी, वनीला इज ऑल्सो गिवन इन योर प्रैक्टिकल फाइल। अब नेचुरल इंडिकेटर्स के बाद से द सेकेंड टाइप माई डियर फ्रेंड इज एन आर्टिफिशियल इंडिकेटर। ठीक है, आर्टिफिशियल इंडिकेटर्स आर व्हाट, विच काइंड ऑफ इंडिकेटर्स? फिनोफ्थलीन ओके, फिनोप्थलीन, ओके, व्हिच वी डू नॉट गेट फ्रॉम मिथाइल नेचर। ओके, यस, फिनोप्थलीन, ओके, मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल रेड, ओके, मिथाइल ऑरेंज, मिथाइल रेड। मैं अभी देखना कितना इजी है पूरा लिस्ट देना, ठीक है? तो आई जस्ट गिव यू ऑल अ फुल लिस्ट, लेकिन उसके बाद से आपको डिसाइड करना है कि बोर्ड्स के लिए क्या पढ़ना है। बोर्ड्स के लिए सिर्फ एनसीईआरटी से आएगा और कहीं से नहीं होगा, ठीक है? देन वी कम टू अनदर टाइप ऑफ एन इंडिकेटर, दैट ओल्फैक्ट्री. इज एग्जैक्टली ओल्फैक्ट्री इंडिकेटर। इन ओल्फैक्ट्री इंडिकेटर्स क्या होता है, व्हाट हैपेंस इन एन ओल्फैक्ट्री? स्मेल चेंजेस इन द प्रेजेंस ऑफ एसिडिक सब्सटेंस और बेसिक सब्सटेंस. एग्जैक्टली, स्मेल चेंजेस इन द प्रेजेंस ऑफ एसिडिक और बेसिक सब्सटेंसेस। फॉर एग्जाम्पल, अनियन, ओके, अनियन हैज अ बदबूदार स्मेल, बट व्हेन यू एड इट इन विनेगर, द स्मेल वैनिशेस, द स्मेल वैनिशेस। दैट इज वाई यू विल सी दैट इन मोस्ट ऑफ द होटल्स एंड ऑल The onion is kept in vinegar so that the smell does not come. So that what does not come? The smell does not come. And see guys, okay? Beta Sahil, dekhna kitna easy hai. Mujhe aap logo ko dena. I have just gone to Google, okay? List of indicators. Indicators type here, okay? And that is how most of the time it is happening in, you know, इन द स्कूल कि भाई ये लो, ये रहा एक लिस्ट मैंने आप लोगों के लिए, ये नहीं चाहिए, ये भी नहीं चाहिए, कलर चेंज वाला चाहिए। लिस्ट ऑफ इंडिकेटर्स फॉर एसिड एंड बेसिस, ये आ गया। ओके, या सो आई एम पुटिंग, आई एम कॉपिंग दिस, I'm copying this. Okay. So let's copy the image and let's give you the image. Come on, Word document. हाँ, खुल गया। Okay. अब देखना बेटा कितना easy था। अब ये आपके teacher ने भी एक ऐसा ही PDF दिया होगा। देखो आ गया कि ये सारे ब्रोमोक्रिसोल ग्रीन, मिथाइल रेड, एजिलोटेम, ब्रोमोक्रिसोल, ब्रोमोथाइल ब्लू। ओके, सो यू कैन हैव सो मेनी इंडिकेटर्स। इफ यू वांट अनदर अ मोर कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट ऑफ इट, ओके, सो हियर वी हैव अनदर कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट ऑफ इट। तो पर ये सब बोर्ड्स में नहीं आती, स्कूल में ही आती है ना? हाँ बेटा, स्कूल में भी नहीं आना चाहिए। आई डोंट नो व्हाई इट इज गिवन, ओके, बट स्कूल में भी नहीं आना चाहिए, ठीक है? बिकॉज इट इज नॉट गिवन इन योर, इट इज नॉट गिवन इन योर सिलेबस। ओनली सम ऑफ देम आर गिवन इन योर प्रैक्टिकल फाइल। तो जो प्रैक्टिकल फाइल में है वो तो एमसीक्यू में पक्का आ सकता है, बिकॉज 20 मार्क्स इज योर प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन। ओके, सो नाउ वी कम टू समथिंग नोन एज अ यूनिवर्सल इंडिकेटर। ओके, सो यूनिवर्सल इंडिकेटर, वट इज द नेम ऑफ द यूनिवर्सल इंडिकेटर माई डियर फेलोज? पीएच पेपर। पीएच पेपर, ओके,
The pH scale is known as a universal indicator. Why is it known as a universal indicator? Because it tells the strength. Strength of what? Of the acid and base. Acid or base. Exactly. Okay. It tells us the strength of the acid as well as the base. Now, if we have a pH scale, the pH scale goes from where to where? Where does the pH scale go from? 0 to 14. 0 to 14. What is the midpoint? 7. 7. So 7 is neutral. 7 is neutral. Anything before 7 is an acid. Anything after 7 is a base. If you go this side, the acidic strength increases. So lower the number, more acidic it is. If you go this side, the basic strength increases. Matlab, more the number, bigger is the basic strength. Here in the acid, the concentration of H plus ions is greater than hydroxide ions. And in a base, the concentration of hydroxide ion is greater than H plus. Ye question boards mein aaya hua hai. In an acid, is hydroxide ion present or not? So what would be your answer? Yes, sir. Yes. Yes, yes, it is present, but in less quantity. Theek hai. So pH aa gaya samajh mein? Okay, yes, everyone. Yes, so sir. If I ask you all a question, pH 2 and pH 12, which is acidic, which is basic? Two is acidic. Okay. 2.1, 2.2, which is more acidic? 2.1, 2.2, which is more basic? 2.2. Okay, now importance of pH, number one. Take care. Importance of pH in agriculture, in our soil, in our backyard. Take care. Our soil can be either acidic or basic. Now, if the soil is acidic, we need to add a basic fertilizer so that the soil becomes neutral and plants grow properly. If we have basic soil, then we are going to add what kind of fertilizer? Acidic fertilizer. Why should we add an acidic fertilizer? So that the soil neutralizes. The soil. Okay. Why do we need to neutralize it? For proper growth. So that it becomes neutral. Okay. Number two. Okay. pH in cases of, let's say, monuments. Okay. Now, the classic example in monuments that generally is asked is Taj Mahal. Taj Mahal is becoming from white to yellowish. Why is it turning from white to yellowish? Due to acid rain. Okay. Now, acid rain is what? When oxides of nitrogen, sulfur, etc. combine with water, they come down to earth as acid rain. Now, this acid rain does not affect only the monuments. It also affects the living things. How does acid rain affect the living things? Sir, it corrodes the skin. Sir, the water becomes polluted. Exactly. वो तो वाटर में आ गया बेटा, अब लिविंग थिंग्स में है. करोड्स स्किन. ओके. लीव्स बिकम येलो. अभी मैं आपका वाला भी लिख रहा हूँ, वाटर वाला भी लिख रहा हूँ. वाटर वाटर बिकम्स एसिडिक.
तो एक्वाटिक एनिमल यस अक्वेटिक एंड मरीन लाइफ डाइज अवे, अक्वेटिक एंड मरीन लाइफ गेट्स डिस्ट्रॉय. सो दिस इज द इम्पोर्टेंस ऑफ पीएच एंड व्हाई डू वी नीड टू टेक केयर ऑफ इट. द फिफ्थ वन इज माय डियर फ्रेंड, द फिफ्थ वन इज टूथ डिके. ओके, अब ये जनरली उन लोगों के साथ परेशानी है जो ब्रश नहीं करते हैं. ठीक है, ये हमारा टूथ है. ओके, माई डायग्राम्स आर वेरी बैड गाइस, सो आई एम सॉरी. आपको इसी को मानना पड़ेगा कि ये हमारे दांत है विद बिग बिग गैप्स इन द मिडल. अब व्हेन वी ईट फूड द फूड पार्टिकल्स गेट लॉज्ड इन बिटवीन द टीथ. सो द फूड पार्टिकल्स गेट लॉज्ड आउट हियर. नाउ इन द माउथ वी हैव बैक्टीरिया. द फूड एंड द बैक्टीरिया कंबाइन टूगेदर टू प्रोड्यूस एन एसिड एंड दिस एसिड करोड्स द एनामल, द टूथ एनामल, विच फर्दर कॉजेज कैविटीज इन द टूथ. दैट इज वाई वी नीड टू ब्रश आवर टीथ, नॉट जस्ट ब्रश, ब्रश आवर टीथ with a toothpaste. Now, why do we use a toothpaste? It is basic in nature. Exactly, it is basic in nature. So, jo mouth mein acid produce hua, toothpaste is a base, so it will become neutral. Acid gayab ho gaya, so our tooth decay will be saved. Theek hai? Yes, now, sir. उसके बाद से टूथ डिके के बाद से अनदर एग्जाम्पल विच वन वॉज दिस, दिस वन वॉज अवर फिफ्थ. सो लेट्स लुक एट द सिक्स्थ वन. इट इज ऑल्सो यूज बाय, इट इज ऑल्सो यूज बाय एनिमल्स एंड प्लांट्स एज देयर प्रोटेक्शन. ओके, name one animal which use it for protection. So what? And bee, what, and they all have stings. In the stings generally there is an acid known as methanoic acid which causes a burning sensation. So now if you want to remove this burning sensation, aapko pata chal gaya ki ye acid hai. So what are you going to rub on it? Like milk of magnesia. So that milk of magnesia, any metal, because all metals are what? Basic in nature. So it is going to be neutralized. Okay? Aur kuch diya hai? Aur kuch diya hai? Important. So the seventh one is, my dear fellows, the digestive system. Who can tell me the pH of the mouth? What is the pH of mouth and what is the pH of stomach and what is the pH of small intestine? pH of mouth is 6.5 to 6. Okay, पक्का है? Sure shot है? No sir. Okay, stomach का कितना होता है? 1.2. Small intestine का कितना होता है? Neutral. ना, neutral बिल्कुल नहीं होता small intestine का. लाइफ प्रोसेसेस में आपने पढ़ा था. ओके, लेट्स लेट्स गो टू गूगल टू गेट द करेक्ट आंसर. पीएच ऑफ माउथ, पीएच ऑफ माउथ इज अप्रोक्सीमेटली 6.3. ओके, पीएच ऑफ स्टमक याद रखना बेटा, पीएच ऑफ स्टमक इज 1.5 to 3.5. And pH of small intestine, pH of small intestine is between 7 to 9. pH duodenum is 6.
ओके तो यहाँ पे इट इज 7 to 9, ऊपर वाला बिल्कुल सही था. तो ये वाला जो है इट इज माइल्डली, इट इज माइल्डली एसिडिक. दिस इज स्ट्रॉन्गली एसिडिक एंड दिस इज माइल्डली बेसिक. अब समवन वाज आस्किंग अ क्वेश्चन, हु वाज आस्किंग अ क्वेश्चन? हाँ बेटा बोलो. सर आपने ना मॉन्यूमेंट को 2 करना था, आपने 3 कर दिया. कोई नहीं, अलग अलग हो जाएगा, इट्स ओके. ठीक है, अब व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट? वी हैव स्टडीड दिस दैट इट इज इम्पोर्टेंट फॉर डाइजेशन. ओके, इन डाइजेशन वी रिक्वायर एंजाइम्स एंड एंजाइम्स बिकम एक्टिव only in a certain pH. Okay, so enzymes become active only in a certain pH. So if hamara pH change ho jayega, then we start suffering from indigestion. We start suffering from what? Indigestion. Khana acche se digest ho hi nahi raha hai. Ab isme ek bahut hi important part hai जो कि होता है एसिडिटी इन द स्टमक. एसिडिटी इन द स्टमक इज ड्यू टू लार्ज अमाउंट्स ऑफ HCl. ठीक है, अब इस एसिडिटी को हटाने के लिए वी नीड टू हैव एन एंटा एसिड. ओके, एंटा एसिड का एग्जांपल साहिल ने थोड़ी देर पहले दे ही दिया था, मिल्क ऑफ मैग्नीजिया. एंड ये जो एंटा एसिड्स होते हैं दे आर बेसिक इन नेचर. सो एसिडिटी ऑफ द स्टमक, हमने बाहर से एक बेसिक सब्सटेंस ले लिया तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा गाइस? न्यूट्रलाइज. ठीक है, एसिडिटी को हमेशा ध्यान से देखना चाहिए. अब ये अगेन हमारे उसमें नहीं है, एनसीईआरटी में एसिडिटी को ध्यान से नहीं देखोगे तो यू विल गेट पेप्टिक अल्सर्स विच इज अ वेरी वेरी पेनफुल सिचुएशन. तो इस चीज को बिल्कुल ध्यान से करना कि अगर बहुत ज्यादा एसिडिटी हो रहा है, एंटा एसिड से नहीं ठीक हो रहा है, तो यू शुड विजिट अ डॉक्टर बिकॉज बाद में जाके इट विल लीड टू अल्सर्स. ना Now let's come to the next part of the chapter. उसमें आता है, सबसे पहले आता है हमारा some important salts. अब some important salts में आने से पहले let's do the kinds of salts. There are 3 kinds of salts. One is an acidic salt. The other one is a neutral and the third basic. One is a basic salt. Okay, acid salt is given when a strong acid reacts with a weak base. So hamara acidic salt banta hai. Basic salt kab banega? With a strong base, weak acid base and a weak acid. Neutral कब बनेगा? Weak base, strong weak acid. Strong acid, strong base, weak base, weak acid. Strong acid with a strong base or a weak acid or a weak acid with a weak base. अब अगर मैं आपसे कहूं कि मैंने आपको दिया है NaCl. If I have given you all NaCl, तो NaCl किस चीज से बना होगा? NaOH and HCl. Now, NaOH is a strong base and HCl is a strong acid. तो ये कौन सा टाइप का सॉल्ट हुआ? Neutral. Neutral. अगर मैं कहूँ Na2CO3, तो Na आया NaOH से, CO3 आया H2CO3 से,
NaOH is a strong base, H2CO3 is a weak acid. अब ये कौन सा सॉल्ट बनेगा? बेसिक सॉल्ट. तो आ गया, दिस इज हाउ यू नीड टू नो हाउ टू ब्रेक इट. लेट्स टेक वन मोर एग्जाम्पल, AlCl3. AlCl3 बना AlOH होल थ्राइस से एंड बना HCl से. AlOH होल थ्राइस इज अ वीक बेस एंड HCl स्ट्रॉन्ग एसिड, एटॉमिक सॉल्ट. ठीक है, अब हमारा जो सबसे पहला इम्पोर्टेंट सॉल्ट है, ये यहाँ पे इसको ऐसे मार्क कर देते हैं, दिस इज अ टोटली डिफरेंट थिंग, इज NaCl. NaCl का केमिकल नेम क्या है? सोडियम क्लोराइड. सोडियम क्लोराइड, वेरी गुड, सोडियम क्लोराइड. सोडियम क्लोराइड का कॉमन नेम क्या है? कॉमन सॉल्ट. ओके, एंड इसे प्रिपेयर करने के लिए हम क्या करते हैं? इवेपोरेशन ऑफ सी वाटर. ठीक है, सो व्हेन वी हैव सी वाटर एंड वी एवेपोरेटेड वी आर गोइंग टू गेट कॉमन सॉल्ट NaCl. ठीक है, नाउ दिस NaCl इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट लीड्स टू, with common salt we can make many compounds. One of the important processes that is given in the book is a chlor-alkali process. And beta, in a chlor-alkali process ye question pura ka pura 3 marks ka aa sakta hai. Ye question kitne marks ka aa sakta hai? 3 marks. Okay, hum lenge NaCl aqueous, मतलब dissolved in water, and we will pass electricity through it. Basically हम electrolysis कर रहे हैं. अब एक होता है हमारा anode. Anode पे कौन सा charge होता है? Negative. Positive. Cathode पे कौन सा charge होता है? नेगेटिव. एंड देन एक बच जाएगा हमारा सोल्यूशन में. क्लोर एल्कली प्रोसेस में एनोड में क्लोरीन गैस बनता है, कैथोड में हाइड्रोजन गैस बनता है, और सोल्यूशन इज मेड अप ऑफ NaOH. ठीक है, अब H2 and Cl2 forms HCl. H2 and Cl2 forms what? HCl. Again an important compound. Cl2 and NaOH forms what? Bleach. It forms bleach. It forms a bleach. Okay. So आपको क्या करना है? ये पूरा का पूरा टेबल याद करना है. प्लस उसके यूजेस एंड पुटिंग द टेबल ऑल्सो आउट हियर. ओके, फ्लो चार्ट ऑफ क्लोर एल्कली. ओके, एंड आई एम पुटिंग दैट फॉर यू ऑल सो दैट आपके पास पूरा का पूरा चार्ट आ जाए एंड उसमें आपका आ जाए विद द दैट फ्लोर एल्कली. Yes. सर, NaOH सर ये ब्लीच मतलब ये ब्लीचिंग पाउडर होता है? नहीं बेटा, ये ब्लीच और वो ब्लीच जो आपका है बिल्कुल अलग है. तो ब्लीच अभी थोड़ी देर में करोगे और ये जो ब्लीच है दे आर टू वेरी वेरी डिफरेंट थिंग्स. ये आ गया NCERT का ही इमेज, कॉपी इमेज, वर्ड डॉक्यूमेंट. And here you all go. So ये देखो ब्लीचिंग. ठीक है, वो ब्लीचिंग पाउडर जो हमारे बेटा NCERT में अभी जो थोड़ी देर में करेंगे 10 मिनट में, वो कैल्शियम से बना होता है. और ये जो ब्लीच बना होता है वो सोडियम से बना होता है. ठीक है, सो दिस इज द होल टेबल दैट यू हैव टू मेक.
टू गेट 3 marks इन योर बोर्ड्स। हाँ जी बेटा बोलो। Somebody was saying something? अब बेटा नेक्स्ट, अब हमारे पास कौन सा है इसके बाद से, क्लोर अल्कली प्रोसेस के बाद से क्या है बेटा, वॉशिंग सोडा है या बेकिंग सोडा? पहले बेकिंग सोडा ही, बेकिंग सोडा है, बेकिंग सोडा। ओके ना, बेकिंग सोडा बनाने के लिए हमें चाहिए ब्राइन, NaCl प्लस H2O, दिस इज आवर ब्राइन। ओके, इस ब्राइन से पास करेंगे हम अमोनिया एंड साथ में पास करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड, तो बनेगा हमारा NaHCO3 प्लस NH4Cl। इस कंपाउंड का नाम क्या है, NaHCO3 का नाम क्या है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बन, एंड इसका नाम क्या है, अमोनियम क्लोराइड। ठीक है, अब ये जो NaHCO3 है उसको हम हीट करेंगे तो ये डिकम्पोज हो जाएगा Na2CO3 प्लस H2O प्लस CO2, बैलेंस करने के लिए 2 आ गया। अब बेटा ये Na2CO3 क्या है? सर बेस नहीं, नाम सोडियम कार्बोनेट, सोडियम कार्बोनेट। अब ये Na2CO3 में 10 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर विल कंबाइन केमिकली विद इट टू फॉर्म सोडियम कार्बोनेट 10H2O, डेकाहाइड्रेट, सोडियम कार्बोनेट। तो इसका नाम हो गया, इसका नाम हो गया सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट, एंड दिस इज नथिंग बट आवर विच सोडा, वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा। अच्छा, हम वॉशिंग सोडा में भी पहुंच गए, ठीक है। और बेकिंग सोडा क्या था फिर, बेकिंग सोडा क्या है, NaHCO3। ओके, सो वी हैव आवर बेकिंग सोडा दैट इज हियर। ओके, अब सेकेंड रिएक्शन से हमें पता चलता है कि व्हाई डू केक्स बिकम फ्लफी, व्हाई डू केक्स बिकम फ्लफी, बिकॉज़ व्हेन वी हीट बेकिंग सोडा इट लिबरेट्स कार्बन डाइऑक्साइड गैस व्हिच फॉर्म्स एयर पॉकेट्स। एग्जैक्टली, द स्टीम एंड द कार्बन डाइऑक्साइड गैस मेक्स एयर पॉकेट्स, एयर गैप्स इन द डो टू मेक द केक्स फ्लफी। बट अभी अभी साहिल ने कहा था कि ये बेस है और ये बिटर होता है, केक तो बिटर नहीं होता, केक बिटर क्यों नहीं होता, बेकिंग पाउडर डालते हैं, बिकॉज बेकिंग सोडा के साथ, बेकिंग सोडा के साथ कोई भी एक एसिड होता है, एडिबल एसिड होता है जैसे कि टार्टरिक एसिड, और इन दोनों को साथ में लें, देन इट इज नोन एज बेकिंग पाउडर। सो डिफरेंस बिटवीन बेकिंग पाउडर एंड बेकिंग सोडा, क्लियर सर? पर अगर हीट, सर अगर हीट करने के लिए आएगा बेकिंग पाउडर को, तो सर हम यही वाला लिखेंगे ना, NaHCO3 वाला ही। हाँ जी, यस बेटा, बेकिंग पाउडर को हीट करने के लिए आए या बेकिंग सोडा को हीट करने के लिए आए, यही होगा, ठीक है। नाउ व्हाई इज इट यूज्ड इन अ सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर, ये हमारा बेकिंग सोडा है, एसिड हो गया HCl, अब बाइकार्बोनेट प्लस एन HCl गिव्स अस व्हाट, सॉल्ट प्लस H2O प्लस CO2। एग्जैक्टली, एंड वाटर मेक्स द फायर गो हायर और एक्सटिंग्विशेस फायर, इट डिपेंड्स, इलेक्ट्रिकल फायर नहीं होना चाहिए, सो
वाटर एज वेल एज CO2, लेकिन अगर आपको हाँ वाटर डालना नहीं चाहिए, कभी भी नहीं डालना उसमें इलेक्ट्रिकल फायर में. सो बोथ ऑफ देम हैव अ टेंडेंसी टू स्टॉप द सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन एंड प्रिवेंट द फायर. ठीक है, तो अब हमारे पास वॉशिंग सोडा और बेकिंग सोडा हमने दोनों एक ही साथ कर लिया. ओके, अब कौन सा नेक्स्ट कंपाउंड है हमारे बुक में? प्लास्टर ऑफ पेरिस. उससे पहले एक भूल गए हैं हम, ब्लीचिंग पाउडर. प्लास्टर ऑफ पेरिस तो लास्ट वाला है. ठीक है, सो हमारे पास क्या आ गया? ब्लीचिंग पाउडर. ब्लीचिंग पाउडर अगर हम CaOH होल ट्वाइस ले, तो दिस इज नोन एज व्हाट? व्हाट इज CaOH होल ट्वाइस? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एंड द कॉमन नेम इज लाइम वाटर. ये कंबाइन करेगा Cl2 के साथ, बनेगा CaOCl2 प्लस प्लस H2O. दिस इज अवर ब्लीचिंग पाउडर जिसका केमिकल नेम इज क्लोराइड. एंड एज द नेम इज ब्लीचिंग पाउडर, सो यू आर सम सर. हां जी बेटा, सो स्लेकेड लाइम होगा सर, लाइम वाटर. बेटा लाइम वाटर भी कहते हैं इसे और स्लेक्ड लाइम भी कहते हैं, दोनों सेम चीज है. ठीक है, आप लाइम वाटर टाइप करके देखो, आपको CaOH होल ट्वाइस मिलेगा. ठीक है, अब एज द नेम सजेस्ट इट कैन बी यूज्ड वे, इट कैन बी यूज्ड एज अ डिसइंफेक्टेंट, इट कैन बी यूज्ड फॉर ब्लीचिंग क्लोथ्स, इट कैन बी यूज्ड फॉर ब्लीचिंग पेपर एटसेट्रा. ठीक है, अब आते हैं हम किस पे? पॉप. पॉप है ना नेक्स्ट वाला, प्लास्टर ऑफ पेरिस. प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला कौन बताएगा? CaSO4.5H2O. ओके, सो इसका नाम क्या हो जाएगा? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट. ऐ शाबाश, तो इट इज नोन एज कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट. ओके, और ये बनता किस चीज से है? जिप्सम को ही करके. जिप्सम, एग्जैक्टली. जिप्सम आपका 2H2O होता है. ओके, जिप्सम इज 2H2O. अब अगर आप इसे सल्फेट डाइहाइड्रेट, एग्जैक्टली, तो ये बन गया हाफ एच टू ओ एंड वन एंड हाफ मॉलिक्यूल्स वाटर इज रिलीज, तो ये बन गया पॉप. अब विच इज सॉफ्ट विच इज हार्ड? POP सॉफ्ट, जिप्सम इज हार्ड सॉलिड मास. Okay, and what are the uses? What are the uses? Sir, it is used for POP use hota hai plasters mein, fractured bones, ceilings, decoration, toys, decorating material. Okay, ab beech mein hamara do page miss ho gaya tha, reactions of acids and bases. Theek hai, reaction. Whenever my dear friend, an acid reacts with a metal. When an acid reacts with a metal, what does it give? Salt and hydrogen. Salt plus hydrogen. Okay. So if I take an HCl plus Na, what is it going to give me? NaCl plus H2. So balance it. 2HCl and 2NaCl and then 2Na. Very good. If I say H2SO4 plus Mg. MgSO4 plus H2. Okay. Now, nitric acid does not give this reaction. Nitric acid does not release hydrogen gas. Why? Because it is a strong, oxidizing agent. And okay, itself gets reduced to any of nitrogen atoms. Okay, so it is a strong oxidizing agent.
एंड ऑक्सीडाइजेस हाइड्रोजन गैस टू वाटर एंड एंड इट्सेल्फ रिड्यूसेस टू वेरियस ऑक्साइड. अब नाइट्रोजन के बहुत ऑक्साइड होते हैं, NO, N2O, NO2, N2O4, N2O5, अगेन सिलेबस में नहीं है. बट टू मेटल्स एक्सेप्शन, विच आर द टू मेटल्स दैट वुड रिएक्ट विद नाइट्रिक एसिड? मैंगनीज, मैग्नीशियम एंड मैंगनीज. बोथ स्टार्ट विद M, माय नेम, सो मैंगनीज एंड मैग्नीशियम. ठीक है सर, डाउट. हाँ हाँ जी बेटा बोलो. सर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होता है ना जो रिडक्शन अंडरगो करता है. या एग्जैक्टली, तो HNO3 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इसलिए क्योंकि वो खुद रिड्यूस हो जाता है. एग्जैक्टली, अब यूज किया ना फर्स्ट चैप्टर, यही यही चीज मैं चाहता हूँ मेरे बच्चों में, जो कल मैं थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो रहा था. फर्स्ट चैप्टर का कॉन्सेप्ट यूज किया, HNO3 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्यों है. सी टोल्ड द करेक्ट थिंग. HNO3 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इसलिए है क्योंकि HNO3 खुद रिड्यूस हो जाता है, तो जिसका रिडक्शन है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है. तो जो फर्स्ट चैप्टर में किया था, वेरी गुड ना. अब बेटा अब आता है व्हेन एन एसिड रिएक्ट्स विद अ बेस, इट गिव्स अस व्हाट? सॉल्ट प्लस वाटर. And this reaction is also known as what? Neutralization. और इसी रिएक्शन को फर्स्ट चैप्टर में पढ़े तो इट इज व्हाट? डबल डिस्प्लेसमेंट. अब बताओ क्या बना, व्हाट इज द प्रोडक्ट फॉर्म? NaCl and H2O. Okay. If we use H2SO4 with MgOH whole twice, अब क्या बना? सर MgSO4 plus H2O. ओके, बैलेंस करें. सर वो नहीं आता. यहाँ पे टू लगा दो. सर 2H2O. बस, ओके. नाउ नेक्स्ट रिएक्शन. व्हेन एन एसिड रिएक्ट विद अ कार्बोनेट, व्हाट डज इट गिव अस? सर सॉल्ट प्लस वाटर प्लस CO2. सॉल्ट प्लस वाटर एंड CO2. प्लस CO2. ओके, तो HCl plus Na2CO3 will give us what? NaCl plus H2O plus CO2. Okay, is it balanced? So 2 NaCl and 2 HCl. बिल्कुल सही, okay. अगर मैं लूँ अब HNO3 plus Na2CO3, अब क्या बनेगा? सर NaCl plus H2O plus CO2. ध्यान से NaNO3. NaNO3 plus H2O plus CO2. So again same balancing. Okay. The next reaction. When an acid reacts with a bicarbonate or a hydrogen carbonate, what does it give us? Salt plus water plus CO2. बिल्कुल सही. ओके, अब इसमें एग्जांपल लेते हैं, सेम HCl plus सोडियम हाइड्रोजन. ओके, अब बताओ क्या बनेगा? NaCl plus H2O plus CO2. अब क्या ये बैलेंस्ड है? Yes sir. ओके, नेक्स्ट. अब ये बुक में कहीं पे कोने पे दिया है, Non-metals do not react with an acid. Why? Because non-metals because they are acidic in nature. Okay. One is acidic in nature. Non-metals have the ability to gain electron to become negatively charged. Acid mein H plus hota hai. H plus also has the ability to gain electron and become hydrogen gas. ठीक है, so both of them are what? Both of them are electron acceptors. We do not have electron donors. That is why the reaction will not take place.
ठीक है, बट हाँ जी बेटा सर ये कोवेलेंट बॉन्ड नहीं फॉर्म कर सकते? नहीं करेगा बेटा, नॉन मेटल विथ हाइड्रोजन ऐसे एसिड वाले हाइड्रोजन के साथ नहीं करेगा, नॉर्मल हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कर जाएगा। ओके सर, कुछ कुछ रिएक्शन है सर जो एसिड के साथ कर सकते हो अपर क्लास में से। एग्जैक्टली वो 11 12th में है। सही सही कहा है। एस के साथ और पी के साथ सर। हाँ, जिंक कैन रिएक्ट विद एन एसिड एज वेल एज जिंक कैन रिएक्ट विद अ बेस। ओके, लाइकवाइज एल्यूमिनियम कैन रिएक्ट विद एन एसिड एंड एल्यूमिनियम कैन ऑल्सो रिएक्ट विद अ बेस। Now, who will complete the above two reactions? ZnCl2 and H2. Okay, and H2. Okay, second reaction. Sodium zincate. Na2, Zn, Na2, ZnO2 plus H2. Okay, plus H2. Okay, niche wale reaction. AlCl3 plus H2. Plus H2. And next one. Na. Na. सोडियम एल्यूमिनेट का फॉर्मूला यही है ना, बुक में यही दिया है, बिकॉज नेट में देखोगे तो डिफरेंट फॉर्मूला मिलता है। ठीक है, सो दीज टाइप ऑफ मेटल विच रिएक्ट विद एसिड्स एज वेल एज बेसिस आर नोन एज विच टाइप ऑफ मेटल? एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स, एम्फोटेरिक मेटल या अभी एम्फोटेरिक मेटल्स, ऑक्साइड उसमें करेंगे बेटा। ठीक है, हियर जिंक इज एक्टिंग लाइक अ बेस, हियर जिंक इज एक्टिंग लाइक एन एसिड, यहाँ पे एल्यूमिनियम इज एक्टिंग लाइक अ बेस एंड हियर एल्यूमिनियम इज एक्टिंग लाइक एन एसिड। सो मेटल्स विच हैव बोथ एसिडिक एज वेल एज बेसिक प्रॉपर्टीज आर नोन एज एम्फोटेरिक। And my dear fellows, हो गया chapter थपर। ठीक है, तो अब revision करके रखना। Okay, I think so. Next is your कितने बजे क्लास है? 10. आप people want to do electricity. Electricity chapter is being taken by Anshuman sir. Okay, my request is जिसको electricity chapter करना है, Anshuman sir के साथ भी कर लेना। Make the most use of every tool that you have. Okay? So, bye-bye. I have to rush to my class. मेरा electricity नहीं आ रहा तो मेरे को करने की जरूरत नहीं है ना? नहीं नहीं नहीं. Okay.